the most of the students are joined here. Now in this session, the chapter 7, in this chapter 7, we are going to learn creating a table, how to create the table, then entering the data into the table, how we can enter the data into the table, then modifying a table, and formatting a table. So these are some 4 points that we are going to learn in this chapter. How to create means there are different ways, there are certain steps to create the table. After creating the table, we can modify the table, we can enter the data into the table. After entering the data into the table, we can modify or change the table, their background, their text, their columns, rows. Again, we can formatting the tables. So all these things we are going to learn in this chapter. Now see, let us start our chapter for 7, working with tables. And here, what is table? See, table means what? Table helps in organizing. Table helps in organizing information or data. Organizing information or data. Information kuch bhi ho sakti hai. Whatever the information, the information regarding your names, your addresses, mobile number, your subject marks. So this is called information. This is called data. All this data we can organize in the table. How we can organize in the table? We can organize by rows and columns. How we can organize? We can organize the data in the form of rows and columns. You know the rows and columns? So horizontal line, it is the row, and the vertical line, it is the column. Now see, the information represented in a table becomes more readable. If we organize our data, if we organize our data into rows and columns, we can easily read that information. Anybody can read that information easily. Okay. Now, a table consists of number of rows and columns. So, how this table is present? That table is present in the rows and columns. Again, the intersection of rows and columns is called cell. When we create the table, when the vertical line and horizontal line join, that joint point where that lines are cut to each other or joined to each other, that point is called as a cell, and that is the cell. And just like this, we can create the table. Now, how to create the table in MS Word, that we will go. We will do the practical. First, we see the step. Create the table using grid. Page number 55. Create the table using grid. This is the first procedure to create the table by using grid method. How we can do? First step is click on the insert tab. In the table group, click on the table button, and table drop down menu list will appear, and drag the mouse pointer over the grid to select rows and columns. How we can do? Let us do the practical now. See, click on the start button, click on all programs, then you find out the Microsoft Word, Microsoft Office. In the Microsoft Office, you have Microsoft Office 2013, you have Microsoft Office 2007. So, aapke paas kuch bhi ho sakta hai. 7 ho sakta hai, 3 ho sakta hai, 2 ho sakta hai. Mere paas Microsoft Office 2013 hai. Now, I click on this Microsoft Office 2013. Here, I can click on Word 2013. I find out Word 2013. When I click on Word 2013, the Word 2013 window will be appears in front of you. Okay. In this way, this is the Word 2013. This is the first screen. Now here, what we do?
Here, what we do? We just click on the insert tab. We click on the, what is our first step? Our first step is click on insert tab. We click on this insert tab. I am clicking on this insert tab. After clicking in the table group, where is the table group? This is the table group. Have you seen? My mouse is moving here. मेरा माउस मूव होते हुए दिखाई दे रहा है क्या सबको? हाँ. सो दिस इज द टेबल ग्रुप. यू क्लिक ऑन द टेबल ग्रुप. क्लिक ऑन द टेबल बटन. व्हेन यू क्लिक ऑन द टेबल बटन, सी आपके बुक में भी देखिए वैसा ही विंडो आपको एक पिक्चर दिखाई दे रहा है. दिखाई दे रहा है ना? हाँ, द सेम वे. हाँ, नाउ व्हाट इज द थर्ड स्टेप? द टेबल ड्रॉप डाउन मेनू लिस्ट विल अपियर. ये ड्रॉप डाउन मेनू लिस्ट हमारे सामने आ गई है. नाउ ड्रैग द माउस पॉइंटर ओवर द ग्रिड. हमें वहां पे ग्रिड दिखाई दे रहे हैं, छोटे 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 स्क्वेयर दिखाई दे रहे हैं. सो हाँ, बॉक्स दिखाई दे रहे. सो दीज आर द ग्रिड. व्हाट वी हैव टू डू? वी हैव टू ड्रैग अवर माउस पॉइंटर. हमारा माउस को, माउस का पॉइंटर क्या करना है? हमें ड्रैग करना है. देखिए मैं जैसा जैसा ड्रैग कर रहा हूँ, मैंने अभी दो कॉलम सिलेक्ट किए. मैंने क्या किए? दो कॉलम सिलेक्ट किए, तो यहाँ पर दो कॉलम्स आ गए. मैंने तीन कॉलम सिलेक्ट किए, तीन कॉलम आ गए. तीन कॉलम और एक रो. कैसे दिखाई दे रहा है वो? थ्री कॉलम्स एंड वन रो. हाउ इट शोज? थ्री कॉलम्स एंड वन शोज. अगेन फोर कॉलम एंड वन रो. फाइव कॉलम एंड वन रो. इफ वी मूव अवर माउस डाउन साइड, देन व्हाट हैपन्स? फोर कॉलम्स एंड टू रोज. फोर कॉलम्स एंड थ्री रोज. फाइव कॉलम्स एंड फोर रोज. इन दिस वे मीन्स फाइव बाय फोर मीन्स फाइव कॉलम्स एंड फोर रोज वी हैव सिलेक्टेड बाय यूजिंग अ ग्रिड मेथड. यूजिंग द ग्रिड मेथड व्हेन वी क्लिक ऑन दिस द टेबल इज इंसर्टेड. The table is inserted or the table is created. The table is created by using a grid method. Using the grid method. तो grid method से table कैसे create करते हैं? ये समझ में आया सबको? Very good. Very good. Very good. Now the next topic, using create the table using insert table option. Insert table option. Second, using the insert table option. Where we can find out this insert table option? See, now I delete this table. ये table मैंने delete कर दिया यहाँ से. अभी मैं फिर से क्या करूँगा? Click on the insert tab. First step क्या है? Click on the insert tab. I am clicking on the insert tab. What is second step? Click on the table button in the table groups. फिर से वही table group में table button पे click करना है. Now from the drop down list click the insert table option. Insert table option कहाँ पर? Insert table option, here is the insert table option. यहाँ पर दिखाई दे रहा है insert table option नीचे. मेरा माउस कहाँ पे मूव हो रहा है वो दिखाई दे रहा है ना आपको? ये देखिए, ये insert table option. Click on the insert table option and insert table dialog box will appear. When you click on this, हाँ बोलो ना. नहीं दिखाई दे रही? नो सर. बाकी लोग सर सबको दिखाई दे रही है. बेटा आपको कैसे नहीं दिखाई दे रही है? ये देखिए बेटा, बेटा सुनो सुनो. ओके ओके, किसे नहीं दिखाई दे रही है? सर मुझे. हाँ, आपका नाम बोलिए बेटा. अवनी पाठक. अवनी, अवनी देखिए आपको क्या करना है. मेरे दो अकाउंट होंगे, एक जहां पर मेरा खुद का चेहरा दिखाई दे रहा है और एक जहां पर मेरा लैपटॉप स्क्रीन दिखाई दे रहा है. तो मेरा चेहरा वाला जो है उसको ओपन नहीं करना है. हाँ, हाँ उसको पिन करो, पिन उसको पिन करो, तब जाके आपको स्क्रीन दिखाई देगा. हाँ ओके, चलो ठीक है. अभी उसको समझ में आ गया क्या करना है. सब लोग माइक म्यूट कर दो और इधर ध्यान दो.
हम लोग कहाँ पर गए थे? इंसर्ट टैब में टेबल ग्रुप पर, इंसर्ट टेबल ऑप्शन पर। इंसर्ट टेबल ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये इंसर्ट टेबल एक छोटा सा विंडो हमारे सामने आ गया। देखिए यहाँ पर आपके बुक में भी दिखाई देता होगा, नीचे देखिए इंसर्ट टेबल डायलॉग बॉक्स। तो ये इंसर्ट टेबल डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ गया। यहाँ पर क्या क्या दिया है उन्होंने? व्हाट दे आर शोइंग, नंबर ऑफ कॉलम्स एंड नंबर ऑफ रोज। मीन्स ही इज आस्किंग हाउ मेनी नंबर्स यू वॉन्ट, नंबर ऑफ कॉलम्स यू वॉन्ट एंड नंबर ऑफ रोज यू वॉन्ट। सो यू जस्ट इंसर्ट हियर, वी वॉन्ट 7 कॉलम्स एंड हाउ मेनी रोज, वी वॉन्ट 4 रोज। आई एम पुटिंग द नंबर्स 7 कॉलम एंड 4 रोज देयर। व्हेन वी आई एम पुटिंग, आई जस्ट ओके, आई क्लिक ऑन द ओके बटन। आफ्टर क्लिकिंग ओके द टेबल इज विल बी क्रिएटेड देयर। द टेबल इज क्रिएटेड नाउ, 7 कॉलम्स एंड 4 रोज दिखाई दे रहे हैं आपको। 7 कॉलम्स क्रिएट हो गए और 4 रोज। वेरी गुड। सो दिस इज द सेकेंड प्रोसीजर टू क्रिएट द टेबल बाय यूजिंग इंसर्ट ऑप्शन। नाउ थर्ड प्रोसीजर क्या है? क्रिएट द टेबल यूजिंग ड्रॉ टेबल ऑप्शन, ड्रॉ टेबल ऑप्शन, ड्रॉ टेबल ऑप्शन। नाउ आई एम डिलीट दिस टेबल, मैं ये टेबल को डिलीट कर देता हूं। इसको मैंने डिलीट कर दिया। नाउ हम लोग तीसरा प्रोसीजर देखेंगे, थर्ड प्रोसीजर यूजिंग द ड्रॉ टेबल ऑप्शन। क्रिएट द टेबल यूजिंग ड्रॉ टेबल ऑप्शन, वेयर वी कैन डू अगेन, वी कैन क्लिक ऑन द इंसर्ट टैब। हम लोग इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे। ऊपर हम लोगों ने इंसर्ट टैब पे क्लिक किया। इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद, इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद हम लोग वापस टेबल ग्रुप पर टेबल बटन पे क्लिक करेंगे। टेबल ग्रुप पर, टेबल ग्रुप पर, और यहाँ पर देखिए ड्रॉ टेबल, इंसर्ट टेबल के नीचे ही ड्रॉ टेबल ऑप्शन है। हम लोग वहां पे क्लिक करेंगे। व्हेन वी क्लिक ऑन दिस ड्रॉ टेबल, वन व्हाट हैपन्स, वन पेंसिल इज कमिंग ऑन आवर कैनवास। हमारे जो व्हाइट बैकग्राउंड है, यहाँ पर देखिए मेरा माउस मूव हो रहा है, यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं? पेंसिल दिखाई दे रही है हमें। माउस पॉइंटर की जगह पर क्या आ गया वहां पर? पेंसिल आ गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे? टेबल ड्रॉ करेंगे। पेंसिल के हेल्प से हम लोग क्या करेंगे? टेबल ड्रॉ करेंगे। नाउ हाउ वी कैन ड्रॉ इन दिस वे, ये देखिए एक टेबल में मैं क्या कर रहा हूँ? नंबर ऑफ कॉलम्स क्रिएट कर रहा हूँ। कितने कॉलम्स क्रिएट किए मैंने? 1 2 3 4 5, 5 कॉलम्स मैंने क्रिएट किए। हाँ इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। हाँ किसका आवाज आ रहा है? अगर आवाज आएगा, रजनी कौन है ये? मैं रिमूव कर दूंगा आपको ऑनलाइन क्लास से। अननेसरी आवाज नहीं चाहिए मुझे, आप लोग क्लास में बैठे हो। मैंने क्या किए? मैंने 5 कॉलम्स ड्रॉ किए। अभी मुझे रो ड्रॉ करना है, तो मैं फिर से क्या करूँगा? रो ड्रॉ करूँगा। ये देखिए मैंने 3 रो ड्रॉ किए, और मैं अगर वापस यहाँ पर करता हूँ तो देखिए 4 रोज ड्रॉ हो गए। वापस अगर मैं यहाँ पर बीच में ड्रॉ करता हूँ तो एक कॉलम बढ़ गया। इस तरह से हम लोग को जितने कॉलम चाहिए उतने कॉलम्स हम लोग बढ़ा सकते हैं। फिर एस्केप, हम लोग एस्केप बटन दबा देंगे। एस्केप बटन दबाने से क्या होगा? वो ऑप्शन निकल जाएगा और हम लोग इस टेबल को खींच कर बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए हम लोग इस टेबल को कैसे बड़ा कर सकते हैं? आवाज वो बार बार क्यों आ रहा है? अभी देखिए हम लोग इस टेबल को यहाँ पर माउस, ये छोटा जो पॉइंट है यहाँ पर, इसको पकड़ कर माउस, लेफ्ट माउस बटन दबाकर इसको खींच कर हम लोग बड़ा कर सकते हैं टेबल को। ये टेबल बड़ा हो गया। देखिए मतलब इस तरह से हम लोग थर्ड प्रोसीजर से टेबल ड्रॉ कर सकते हैं। आया समझ में?
तो टेबल कैसे ड्रॉ कर सकते हैं? बाय यूजिंग अ ड्रॉ ऑप्शन, ड्रॉ टेबल ऑप्शन। ये समझ में आया थर्ड प्रोसीजर? वेरी गुड। हाँ, नाउ द नेक्स्ट ऑप्शन दैट इज, अभी चौथा प्रोसीजर है टू क्रिएट द टेबल, फोर्थ प्रोसीजर टू क्रिएट द टेबल दैट इज यूजिंग द क्विक टेबल ऑप्शन, यूजिंग द क्विक टेबल ऑप्शन। तो यूजिंग द क्विक टेबल ऑप्शन हम लोग टेबल कैसे क्रिएट करते हैं? पहले मैं इस टेबल को डिलीट कर देता हूँ। नाउ डिलीट द टेबल, ये टेबल यहाँ से डिलीट हो गया। अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर फिर से इंसर्ट टैब पे क्लिक करूँगा, टेबल ग्रुप पे क्लिक करूँगा, टेबल ग्रुप में टेबल बटन पे क्लिक किया, यूजिंग अ क्विक टेबल। ये देखिए क्विक टेबल पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, एक विंडो आपके सामने आ रहा है, आपके बुक में भी पेज नंबर 56। देखिए वहां पर क्विक टेबल पे क्लिक करने के बाद सेम वैसा ही विंडो आपको आपके बुक में दिखाई देती होंगी। आवाज दिखाई दे रही है सबको? हाँ, तो हाँ किस तरह का टेबल आपको चाहिए? हाँ देखिए अलग अलग टाइप के टेबल यहाँ पर दिए हुए हैं, मतलब रेडीमेड टेबल है वहाँ पर। देखिए ये पहला ऑप्शन, इस तरह से हमारा टेबल बनेगा। देन दिस इज द सेकेंड ऑप्शन, इस तरह से टेबल हमारा बनेगा। ये नाउ दिस इज द थर्ड ऑप्शन, ये इस तरह से हमारा टेबल दिखाई देगा। दिस इज द फोर्थ ऑप्शन। स्टूडेंट्स प्लीज म्यूट योर माइक। दिस इज द फोर्थ ऑप्शन। ये ऑप्शन मतलब इस तरह से हमारा टेबल दिखाई देगा। ये किसी भी ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करते थे तो उस तरह का टेबल क्या हो जाएगा, जनरेट हो जाएगा। अभी मैंने ये थर्ड नंबर का ऑप्शन जो है यहाँ पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए थर्ड नंबर का ऑप्शन मैंने क्लिक किया और थर्ड नंबर का ऑप्शन का टेबल यहाँ पर क्रिएट हो गया, क्विक टेबल। आया समझ में हाउ टू क्रिएट द क्विक टेबल, क्रिएट द टेबल बाय यूजिंग द फोर्थ ऑप्शन, क्विक टेबल। क्विक टेबल, क्विक टेबल ऑप्शन सबको समझ में आया? वेरी गुड। ओके नाउ सी, ये तो हुए चार ऑप्शंस टेबल क्रिएट करने के। अभी हम लोग अगला टॉपिक देखेंगे, एंटरिंग डेटा इनटू द टेबल, एंटरिंग डेटा इनटू द टेबल, टेबल पे डेटा कैसे इंटर करते हैं। मैं इस टेबल को डिलीट कर देता हूं। नाउ सी, एंटरिंग अ डेटा इन अ टेबल इज अ वेरी सिंपल, यू जस्ट हैव टू क्लिक इन द सेल एंड स्टार्ट टाइपिंग। मतलब आपको क्या करना पड़ता है, जो रोज और कॉलम का जो सेल बनता है वहां पर बॉक्स बनते हैं उसको सेल कहते हैं। रोज और कॉलम का जो बॉक्स बनता है उसको सेल कहते हैं। देखिए मैं एक टेबल यहाँ पर डालता हूँ बाय यूजिंग ग्रिड मेथड। मैंने एक ग्रिड मेथड से यहाँ पर एक टेबल क्रिएट किया हुआ है। ओके ये टेबल मैंने क्रिएट किया। अभी ये देखिए यहाँ पर फोर कॉलम्स फोर रोज दिखाई दे रहे हैं। मेरा माउस पॉइंटर सुनाई नहीं दे रहा है, बाकी लोगों को सुनाई दे रहा है? ओके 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 ओके, वेरी गुड वेरी गुड। ओके ओके, वेट वेट, कभी कभी नेटवर्क कम ज़्यादा होता है, या आपका हो सकता है, मेरा हो सकता है, तो नेटवर्क स्टेबल होने के बाद ये फिर से क्या होगा, कंटिन्यू हो जाएगा। नाउ मैंने यहाँ पर टेबल क्रिएट कर दिया, आई एम इंसर्टिंग द टेबल हियर। नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू एंटरिंग द डेटा, एंटरिंग अ डेटा into the table. How we can enter the data? See, in the first column and first row, first column and first row, I am typing here the
व्हाट रोल नंबर, व्हाट आई टाइप देयर, आई एम टाइपिंग द रोल नंबर इन फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम. व्हाट हैपेंस, आई एम टाइपिंग द टेक्स्ट. हाँ क्या हुआ सर, उसने वो म्यूट करने को बोलो ना. प्लीज म्यूट योर माइक स्टूडेंट्स. ये बाहर को, ये कौन है? ये कौन है? प्लीज योगिता भाड़ मैडम, मैडम प्लीज. हाँ थैंक यू. माइक ऑन मत कीजिए. जब मैं क्वेश्चन पूछूंगा तभी माइक ऑन करना है, या कुछ मैं पूछूंगा आपको तभी माइक ऑन करो और तुरंत उसको ऑफ करो. बाकी लोगों को सुना ही नहीं देता है बच्चों. हम लोगों से किसी को प्रॉब्लम ना हो सके, हम लोगों ने ऐसा करना नहीं चाहिए. ओके हाँ ओके ओके. मैंने सबको अभी बोल दिया है, सब लोग माइक बंद करें प्लीज. मैं चेक करता हूँ यहाँ पर. हाँ सबके माइक बंद है अभी. हाँ ओके थैंक यू. ओके चलो, अभी मैंने यहाँ पर एक टेबल क्रिएट किया है. इस टेबल में मैंने, देखिए मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ. हाँ और यहाँ पर ये मेरा फंट जो है लिखा हुआ वो भी बड़ा कर लेता हूँ मैं. देखिए मैंने फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम में मैंने क्या किया, रोल नंबर टाइप किया. हाँ मतलब वो जहाँ पे रोल नंबर टाइप किया हुआ है वो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम है. हाँ पहले कॉलम का पहला रो है, तो जहाँ पर टाइप किया उसको क्या कहते हैं, सेल कहते हैं. क्या कहते हैं उसे, सेल कहते हैं. तो ऐसे कितने सेल है यहाँ पर इस टेबल में, 4x4, 4×4=16. कितने सेल है, 16 सेल है इस टेबल. हाँ अभी सेकेंड कॉलम फर्स्ट रो, ये कौन सा है, सेकेंड कॉलम फर्स्ट रो. यहाँ पर मैं क्या डालूंगा अभी, स्टूडेंट नेम. यहाँ पर मैंने क्या डाला, स्टूडेंट नेम. आया समझ में? अभी थर्ड कॉलम फर्स्ट रो, थर्ड कॉलम फर्स्ट रो, यहाँ पर मैं डालूंगा हाँ इंग्लिश. मतलब मैंने इंग्लिश टाइप किया. नाउ इन द फोर्थ कॉलम फर्स्ट रो, चौथा कॉलम और पहला रो, यहां पर मैं टाइप करूंगा मैथ. मैं इसका साइज बढ़ा देता हूं थोड़ा. इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे टेबल में डेटा एंटर कर सकते हैं. वी कैन एंटर द डेटा. यहां पर अभी रोल नंबर 1, रोल नंबर 1, रोल नंबर 1. अगर मैं यहां पर रोल नंबर 1 डालता हूं, यहां पर रोल नंबर 2, रोल नंबर 3, यहां पर मैं नाम डालूंगा दिनेश. हाँ दिनेश. और अगेन मैं सेकेंड कॉलम सेकेंड रो पर क्लिक करूंगा, थर्ड रो पे क्लिक करूंगा. ये थर्ड रो है. हाँ यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पर नाम डालूंगा दिनेश का, नाम गलत हो गया है दिनेश. ओके देन सोनाली. हाँ देन महेश. इंग्लिश मार्क 29, 28, 30, मैथ्स मार्क 27, 26 एंड 29. सो इन दिस वे वी कैन एंटर द डेटा इन टू द टेबल. तो टेबल में डेटा कैसे डालते हैं ये समझ में आया सबको? ओके वी जस्ट क्लिक. हर एक सेल में हम लोग क्या करेंगे,
क्लिक करेंगे, वो क्लिक करने के बाद उसमें डेटा हम लोग डाल सकते हैं। नाउ मूविंग, नेक्स्ट पॉइंट इज मूविंग अ टेबल। टेबल को हम लोग मूव कैसे कर सकते हैं? देखिए, टू मूव फ्रॉम वन सेल टू अनादर इन अ टेबल, एक सेल से, यहाँ पर कितनी सेल्स है? 16 सेल्स है, बराबर, टोटल 16 सेल्स है, क्योंकि 4x4 टेबल है ये, 4 रोज 4 कॉलम, मतलब 16 सेल्स है। तो एक सेल से दूसरे सेल में अगर हमें मूव होना है, एक सेल से हमें दूसरे सेल में अगर मूव होना है, तो हम लोग कैसे मूव हो सकते हैं? यहाँ पर देखिए, आपके बुक में पेज नंबर 56 पे एक टेबल दिया हुआ है, मूव टू कीज, मूव टू एंड कीज। देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है क्या? ये देखिए यहाँ पर, हाँ ये देखिए, मूव टू नेक्स्ट सेल इन अ कॉलम, कीज, मूव टू एंड कीज। अगर नेक्स्ट सेल इन अ कॉलम, अगले सेल में अगर हमें मूव होना है, तो हम लोग क्या करेंगे? डाउन एरो प्रेस करेंगे, कीबोर्ड का डाउन एरो प्रेस करेंगे, तब जाके हम लोग क्या करेंगे? नेक्स्ट कॉलम में मूव होंगे। अगर नेक्स्ट सेल रो में, अगर नेक्स्ट रो में अगर हमें मूव होना है, तो हम लोग क्या करेंगे? टैब और राइट एरो हम लोग क्लिक करेंगे, तब जाके हम लोग नेक्स्ट रो में क्या हो सकते हैं? मूव हो सकते हैं। देखिए मेरा कर्सर यहाँ पर है, मैंने क्या किया? डाउन एरो क्लिक किया, तो मैं नेक्स्ट रो पर आ गया। मैं अगर राइट एरो क्लिक करता हूँ, तो मैं अगले कॉलम में चला जाता हूँ। अगेन वी कैन प्रेस द डाउन एरो, वी कैन मूव ऑन द नेक्स्ट रो। अगेन इफ आई प्रेस द अप एरो, अगेन वी मूव। इन दिस वे वी कैन मूव इन ईच एंड एवरी कॉलम बाय यूजिंग द एरोज। सो अगेन द नेक्स्ट इज फर्स्ट सेल ऑफ द कॉलम, ऑल्ट प्लस पेज अप। अगर हम लोग ऑल्ट प्लस पेज अप यूज करते हैं, मतलब ऑल्ट बटन दबाकर पेज अप बटन अगर हम लोग क्लिक करते हैं, तो हम लोग क्या हो जाएंगे? लास्ट सेल ऑफ द कॉलम पे चले जाएंगे, फर्स्ट सेल ऑफ द कॉलम पे चले जाएंगे। मेरा माउस, देखिए मेरा माउस कहाँ पर है? मेरा कर्सर सबसे लास्ट वाले कॉलम में है, सबसे लास्ट वाले सेल में है। अगर मुझे पहले वाले सेल पे जाना है, तो मैं क्या करूंगा? ऑल्ट प्लस पेज अप, ये दोनों की एक साथ दबाऊंगा। ऑल्ट प्लस पेज अप, मैंने ऑल्ट प्लस पेज अप की दबाई, तो देखिए मैं पहला जो फर्स्ट फोर्थ कॉलम का पहला रो पे मैं चला गया। कहाँ पर चला गया मैं? फर्स्ट सेल ऑफ द फर्स्ट कॉलम, ऑल्ट प्लस पेज। हाँ, तो पहले कॉलम में चला गया मैं। नाउ ऐसे ही हम लोग अलग अलग कीबोर्ड से ऑल्ट प्लस पेज अप, ऑल्ट प्लस पेज डाउन। अगर मैं ऑल्ट प्लस पेज डाउन करता हूँ, तो मैं लास्ट सेल ऑफ कॉलम पे चला जाऊंगा, उस कॉलम का जो लास्ट सेल है, ये जो पहला कॉलम है उसका लास्ट सेल पे अगर मुझे जाना है, तो मैं ऑल्ट प्लस पेज डाउन करूंगा, तो मैं लास्ट सेल पे आ गया। देखिए मैं यहाँ पे लास्ट सेल पे आ गया। पहले मैं कहाँ पर था? पहले कॉलम पे था, रोल नंबर पे था। अगर मुझे जाना है लास्ट कॉलम पे, तो मैं क्या करूंगा? ऑल्ट प्लस पेज डाउन। देखिए मैं कहाँ पर आ गया? लास्ट कॉलम है, उसी कॉलम का लास्ट रो पर आ गया मैं। आया समझ में? अगर मुझे फर्स्ट सेल ऑफ द फर्स्ट रो जाना है, तो ऑल्ट प्लस होम दबाऊंगा मैं, ऑल्ट प्लस होम। देखिए अगर मेरा कर्सर यहाँ पर 29 पर है, यहाँ पर अगर मेरा कर्सर यहाँ पर है, मैंने अगर ऑल्ट प्लस होम दबाया, ऑल्ट प्लस होम, तो मेरा कर्सर कहाँ पर जाएगा? देखिए ऑल्ट प्लस होम, ऑल्ट प्लस होम दबाने से क्या होता है? हमारा कर्सर कहाँ पे जाएगा? फर्स्ट सेल ऑफ द रो, फर्स्ट सेल ऑफ द रो। हम जिस रो में है, तो उस रो का फर्स्ट सेल पे चला जाएगा, उस रो के फर्स्ट सेल पे, यहाँ पर थर्ड नंबर पे आ गया। देखिए यहाँ पर मैंने ऑल्ट प्लस होम दबाया, यहाँ से मेरा कर्सर यहाँ पर है, मैंने ऑल्ट प्लस होम दबाया, तो मेरा कर्सर यहाँ पर आ जाएगा, थर्ड पर, यहाँ पर। तो इन दिस वे वी कैन मूव अवर इनसाइड द टेबल। तो टेबल में हम लोग क्या कर सकते हैं? इस तरह से
मुंह हो सकते हैं। तो टेबल में मुंह कैसे होना है, टेबल में डेटा कैसे एंटर करना है, ये सबको समझ में आया? ओके ओके, नाउ सी। ओके ओके ओके, समझ में आ गया सबको? वेरी गुड। ओके स्टॉप। नाउ नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज मॉडिफाइंग अ टेबल। नेक्स्ट टॉपिक दैट इज मॉडिफाइंग अ टेबल। हम लोग टेबल को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, उसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर हमें किसी कॉलम को हटाना है तो हम लोग कॉलम को भी हटा सकते हैं, किसी रो को हटाना है तो हम लोग उस रो को भी डिलीट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, हटा सकते हैं। तो हाउ वी कैन डू दिस सर? द फर्स्ट ऑप्शन इज टू सिलेक्ट अ सिंगल सेल। सो यू टू सिलेक्ट द सिंगल सेल, अगर किसी सिंगल सेल को सिलेक्ट करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? मूव द माउस पॉइंटर टुवर्ड्स द एज ऑफ द सेल, द पॉइंटर विल चेंज टू ब्लैक पॉइंटिंग एरो एंड क्लिक टू द सेल। सेल को सिलेक्ट करने के लिए, किसी सेल को सिलेक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उस सेल को सिलेक्ट करना पड़ेगा इस तरह से। यहाँ पर देखिए, मैं एज ऑफ द सेल को सिलेक्ट किया है, ये माउस से मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया। टू सिलेक्ट द मल्टीपल सेल्स एंड रेंज ऑफ सेल, क्लिक ऑन द सेल एंड होल्ड द लेफ्ट माउस बटन एंड ड्रैग टू सिलेक्ट मल्टीपल सेल। मतलब मुझे क्या करना है, सेकंड ऑप्शन यहाँ पर मैंने फर्स्ट रो पे क्लिक किया और मैं अपना माउस क्या करूँगा, लेफ्ट माउस बटन दबा के रखूँगा और मेरा माउस मूव करूँगा। ये देखिए, मैंने लेफ्ट माउस बटन दबा के रखा है और माउस मूव कर रहा हूँ। हाँ तो देखिए, मैंने फर्स्ट रो सिलेक्ट कर ली। हाँ, अगर मुझे सेकेंड रो सिलेक्ट करनी है तो मैं नीचे आ जाऊंगा, तो इस तरह से सेकेंड रो सिलेक्ट कर ली। अगर मुझे थर्ड रो सिलेक्ट करनी है तो मैं नीचे आ जाऊंगा, तो ये थर्ड रो सिलेक्ट हो गई। तो पूरा अगर रो सिलेक्ट करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, लेफ्ट माउस बटन दबा कर रखना पड़ेगा और दबाकर उसको माउस को मूव करना पड़ेगा। आया समझ में? हाउ टू सिलेक्ट द रेंज ऑफ सेल, मतलब बहुत सारी सेल अगर सिलेक्ट करनी है। रेंज ऑफ सेल मतलब क्या, बहुत सारी सेल अगर सिलेक्ट करनी है तो कैसे सिलेक्ट करना है, लेफ्ट माउस बटन दबा के रखो और उसको माउस को मूव करो। ये समझ में आया? हाँ बोलो बेटा, वेरी गुड। हाँ अभी देखिए, टू सिलेक्ट एन एंटायर कॉलम, पूरा कॉलम अगर सिलेक्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा हमें? अगला पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट सी, नेक्स्ट पॉइंट इज टू सिलेक्ट एन एंटायर कॉलम, पूरा कॉलम अगर सिलेक्ट करना है तो चूज द कॉलम यू वॉन्ट टू सिलेक्ट। जो कॉलम आपको पूरा कॉलम सिलेक्ट करना है, ऊपर से नीचे तक, टॉप से बॉटम तक, एक कॉलम, कोई भी एक कॉलम आपको सिलेक्ट करना है, तो हाउ वी कैन डू? मूव द माउस पॉइंटर ओवर द टॉप एज ऑफ द कॉलम एंड द पॉइंटर विल चेंज टू ब्लैक एरो एंड क्लिक टू सिलेक्ट द एंटायर कॉलम। देखिए, यहाँ पर अगर मुझे इस कॉलम पे है, ये जो स्टूडेंट्स के नेम दिखाई दे रहे, इस कॉलम को मुझे सिलेक्ट करना है, पूरा कॉलम टॉप से लेके बॉटम तक, इस कॉलम का अगर मुझे सिलेक्ट करना है, मेरा माउस देखिए यहाँ पर मैंने क्लिक किया, उसके टॉप एज पे मैंने क्लिक किया, उसका जो टॉप एज है उस पर मैंने क्लिक किया। ये देखिए, टॉप एज पे क्लिक करते ही, वो टॉप एज पर क्लिक करते ही वो पूरा कॉलम सिलेक्ट हो गया। हाँ, एक पर्टिकुलर कॉलम सिलेक्ट हो गया, कोई भी एक कॉलम, जो कॉलम को आपको सिलेक्ट करना है उसके टॉप एज पे क्लिक करो। मैं फिर से दिखाता हूं आपको, देखिए कैसे करना है। हेलो। हाँ, ये जो कॉलम का टॉप एज है यहां पर मैंने क्लिक किया, जो मेरा माउस, देखिए माउस पॉइंटर दिखाई दे रहा है सबको, ब्लैक कलर का पॉइंटर हो गया है, तो मैंने उस, हाँ ओके, मैंने उस कॉलम के, स्क्रीन नहीं दिखाई दे रही है? अरे हाँ, दिखाई दे। आप एक काम करो, जो लैपटॉप लैपटॉप की स्क्रीन है उसको पिन करो, पिन करेंगे तो बराबर दिखाई देगी। अभी देखिए, यहां पर मैंने क्या किया है, उसके टॉप एज पर मैंने क्लिक किया, टॉप एज पे क्लिक करते ही वो कॉलम सिलेक्ट हो गया। अगर मैं फिर से दूसरे को लास्ट वाले कॉलम पे, टॉप एज पे क्लिक करता हूँ तो कॉलम सिलेक्ट हो जाएगा। ये देखिए, मैंने लास्ट कॉलम सिलेक्ट किया। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, पूरा कॉलम
कॉलम सिलेक्ट कर सकते हैं, वैसे ही रो का भी है, है? तो रो का क्या हुआ? नाउ द नेक्स्ट पॉइंट टू सिलेक्ट एन एंटायर रो, पूरा एंटायर रो अगर हमें सिलेक्ट करना है, हा? तो हाउ वी कैन डू दिस, चूज द रो यू वॉन्ट टू सिलेक्ट एंड मूव द माउस पॉइंटर टू द लेफ्ट एज ऑफ द रो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? टू सिलेक्ट एंटायर रो, पूरा रो अगर सिलेक्ट करना है, हा? कोई भी एक रो, पहला वाला रो, थर्ड वाला रो या कोई भी रो, सो तो हमें क्या करना पड़ेगा? मूव द माउस पॉइंटर टू द लेफ्ट एज ऑफ द रो एंड द पॉइंटर विल चेंज टू ब्लैक एरो। वो पॉइंटर क्या हो जाएगा? ब्लैक एरो हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कैसे करते हैं हम लोग, देखिए हाँ प्लीज म्यूट योर माइक, हर बार मुझे बोलने की जरूरत है वेदांत, रिप्लाई देने की जरूरत नहीं है। देखिए जैसे ही मैंने यहां पर क्लिक किया तो पूरा रो सिलेक्ट हो गया, हा? अगर मुझे सेकंड नंबर का रो सिलेक्ट करना है पूरा, हा? तो मैं क्या करूंगा, यहां पर मैंने उसके लेफ्ट साइड में टॉप एज पे मैंने डबल क्लिक कर दिया, ये देखिए जैसे मैंने डबल क्लिक किया वो पूरा रो सिलेक्ट हो गया, हाँ। अगर मुझे लास्ट वाला रो सिलेक्ट करना है पूरा, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो उसका लेफ्ट एज है उसके लेफ्ट एज पे मैं डबल क्लिक करूँगा, ये देखिए जैसे डबल क्लिक किया वो पूरा रो सिलेक्ट हो गया, आया समझ में? टू सिलेक्ट द एंटायर रो, हाँ। अगर मुझे पूरा टेबल का टेबल ही सिलेक्ट करना है, हाँ, नेक्स्ट ऑप्शन क्या है? पूरा टेबल का एंटायर टेबल, हाँ, मुझे पूरा टेबल का टेबल सिलेक्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, देखिए पूरा टेबल सिलेक्ट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, क्लिक ऑन द आइकॉन टू सिलेक्ट एंटायर टेबल, हाँ, कहाँ पर क्लिक करना है, हाँ, ब्रिक, कौन, किसका आवाज आ रहा है, हाँ, क्या करना पड़ेगा, ब्रिंग द माउस पॉइंटर ओवर द टेबल, टेबल पे माउस पॉइंटर लाना पड़ेगा, स्मॉल आइकॉन विथ फोर एरोज, चार एरो वाला, फोर एरो वाला, ये फोर कहां पर दिखाई दे रहा है, ये देखिए मेरा माउस पॉइंटर जहां पे मूव हो रहा है, देखिए सबको दिखाई दे रहा है मेरा माउस पॉइंटर कहां पे मूव हो रहा है, हाँ हाँ, यहां पर फोर एरो वाला, फोर एरो वाला, ओके फोर, गुड गुड गुड, ओके म्यूट योर माइक, हाँ, फोर एरो वाला पॉइंटर, पॉइंटर एरो दिखाई दे रहा है, फोर एरो जहाँ पे चार एरोज है, हाँ, यहाँ पर मैं डबल यहाँ पे क्लिक करूंगा, जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो पूरा टेबल सिलेक्ट हो जाएगा, एंटायर टेबल सिलेक्ट हो जाएगा, आया समझ में? तो एंटायर टेबल सिलेक्ट करने के लिए कहाँ पे क्लिक करना पड़ता है, हाँ, फोर एरोज पे, हाँ, अगर हम लोग फोर एरोज पे क्लिक करते हैं यहाँ पर, हाँ, वापस मैं यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ, वेन आई क्लिक ऑन दिस फोर एरोज, हाँ, यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो पूरा टेबल सिलेक्ट हो गया। सो हाउ वी कैन मॉडिफाई और चेंज द टेबल और हाउ वी कैन सिलेक्ट द पर्टिकुलर सेल, द पर्टिकुलर कॉलम, द पर्टिकुलर रो और द एंटायर टेबल, हाँ, तो ये सब सिलेक्शन कैसे किया जाता है, ये सबको समझ में आया? ओके प्रीत रंजन, कहाँ पर है प्रीत रंजन, आप प्लीज थोड़ा बाहर जाएंगे, अभी मैं आपको रिमूव कर रहा हूँ, आपको रिमूव क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आप डिस्टर्ब कर रहे, मैंने उसको रिमूव कर दिया है, जो अगर बात करेगा इसे डिस्टर्ब करेगा वो मैं उसको रिमूव करूंगा, अभी देखिए अगला टॉपिक है इंसर्टिंग रोज एंड कॉलम्स इन अ टेबल, टेबल में हम लोग एक टेबल हम लोगों ने ऑलरेडी बनाया,
और हमें बाद में पता चला मुझे और एक कॉलम चाहिए था और एक रो चाहिए था। हाँ, अगर हमें और एक टेबल कॉलम चाहिए था तो हम लोग कैसे डालेंगे? जो बना बनाया हुआ टेबल है, ऑलरेडी बना बनाया हुआ टेबल है, उसमें अगर हमें और एक कॉलम ऐड करना है बाद में, तो हम लोग कैसे ऐड कर सकते हैं? देखिए, हाँ, उसके लिए कौन से स्टेप्स हैं? हाँ, चूज सिलेक्ट द रो और कॉलम इन अ टेबल, क्लिक द लेआउट टैब अंडर द टेबल टूल्स, लेआउट टैब पे क्लिक करना है और टेबल टूल्स पे, हाँ, कंटेक्चुअल टैब। नाउ चूज एनी ऑफ द फोर ऑप्शन इन द रोज एंड कॉलम्स ग्रुप एंड क्लिक द इंसर्ट अबो, इंसर्ट बिलो, इंसर्ट लेफ्ट एंड इंसर्ट राइट। कहाँ पर इंसर्ट करना है? उसके उसके ऊपर, अबो, अबो मीन्स उस कॉलम के ऊपर कॉलम डालना है या उस कॉलम के लेफ्ट साइड में डालना है या उस कॉलम के लेफ्ट साइड में या डाउन साइड में, वैसे ही रो का भी है। रो आपको ऊपर डालना है, नीचे डालना है, लेफ्ट साइड में डालना है या राइट साइड में डालना है। सो इस तरह से हम लोग रोज एंड कॉलम बाद में भी इंसर्ट कर सकते हैं। उसका प्रैक्टिकल अभी हम लोग देखेंगे। सी हाउ वी कैन इंसर्ट द कॉलम्स एंड रोज इन अ ऑलरेडी क्रिएटेड टेबल। जो ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ टेबल है उसमें हम लोग कॉलम्स एंड रोज कैसे डालते हैं? अभी देखिए, ये वाला टेबल हमारा ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, ऑलरेडी हम लोगों ने बनाया हुआ है। यहाँ पर मुझे अभी साइंस, साइंस सब्जेक्ट के लिए मुझे एक कॉलम डालना है। क्या डालना है मुझे? साइंस सब्जेक्ट के लिए। तो मैं कहाँ पे डालूंगा? टेबल के राइट साइड में, टेबल के राइट साइड में डालूंगा, मैथ्स टेबल के बाजू में, इंग्लिश मैथ एंड साइंस। तो एक कॉलम मैं डालने जा रहा हूँ। तो हाउ वी कैन इंसर्ट द कॉलम? सी संदीप पाटिल, प्लीज ऑफ योर माइक। सी अगर हमें एक साइंस का कॉलम डालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? टेबल पे कहीं पर भी, टेबल पे हमें क्लिक करना पड़ेगा। टेबल पे हम लोग फर्स्ट क्लिक करेंगे, टेबल पे कहीं पर भी एक बार क्लिक करो, एक बार हमें क्लिक करना पड़ेगा। जैसे हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए, हाँ, लेआउट, लेआउट मेरा जो माउस मूव हो रहा है यहाँ पर लेआउट ऑप्शन आ जाता है। कौन सा ऑप्शन आ जाता है? लेआउट। ये लेआउट ऑप्शन कब आता है? जब हम लोग टेबल पे क्लिक करते हैं। हाँ, अगर मैंने वापस यहाँ पे क्लिक किया, देखिए मैंने एस्केप बटन दबा दिया, ऊपर देखिए यहाँ पर मेरा जो माउस दिखाई ये हो रहा है, वहाँ पर लेआउट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है क्या? अभी नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ, ये कब दिखाई देगा? जब आप टेबल पे क्लिक करोगे। जब आप टेबल पे, मैंने अभी टेबल पे क्लिक किया, मैंने टेबल पे क्लिक किया, वहाँ पर देखिए लेआउट ऑप्शन आ गया। हाँ, तो हमें कहाँ पे जाना है? लेआउट ऑप्शन में। हम लोग लेआउट ऑप्शन में जाएंगे। लेआउट ऑप्शन में जाने के बाद हमें क्या करना है? इंसर्ट रोज एंड कॉलम। ये देखिए, इंसर्ट अबो, क्या करना है हमें? इंसर्ट अबो, इंसर्ट बिलो, इंसर्ट लेफ्ट, इंसर्ट राइट। हाँ, कितने ऑप्शन मिले हमें? चार ऑप्शन मिले। हाँ, तो इंसर्ट हम लोग क्या डालेंगे अभी? इंसर्ट कॉलम डालेंगे। हाँ, तो इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो हम लोग कॉलम डालेंगे। हाँ, तो हम लोग क्या करेंगे अभी यहाँ पर? इंसर्ट, इंसर्ट लेफ्ट साइड, राइट साइड, जो हमारा राइट साइड है टेबल का राइट साइड, वहाँ पर एक हम लोग एक कॉलम डालेंगे। यहाँ पर मैंने क्लिक करने के बाद देखिए एक कॉलम यहाँ पर क्रिएट हो गया, एक कॉलम यहाँ पर राइट साइड में आ गया। यहाँ पर मैं क्या करूँगा? यहाँ पर मैं साइंस सब्जेक्ट्स के मार डालूँगा। कौन से? साइंस, साइंस। आया समझ में? हाँ, वही कर रहा हूँ मैं, उसको थोड़ा ऊपर नीचे कर रहा हूँ, नीचे हो गया ना वो। हाँ, आया बराबर, साइंस। ओके, हाँ, सो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं? कॉलम ऐड कर सकते हैं। हाउ टू इन राइट साइड में,
अभी हम लोगों ने राइट साइड में कॉलम डाला हुआ है, अभी हम लोगों को अगर लेफ्ट साइड में रोल नंबर के बाजू में जहाँ पर हम लोगों का पहला कॉलम है रोल नंबर, उसके बाजू में एक कॉलम डालना है तो हम लोग उधर भी डाल सकते हैं। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वहाँ पे पहले क्लिक कर देना पड़ेगा। यहाँ पर हम लोगों ने क्लिक कर दिया, ओके। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट लेफ्ट, इंसर्ट लेफ्ट पे हम लोग क्लिक करेंगे। तो इंसर्ट लेफ्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए रोल नंबर के बाजू में लेफ्ट साइड में एक कॉलम क्रिएट हो गया, वहां पर हम लोग लिख सकते सीरियल नंबर, सीरियल नंबर दे देंगे हम लोग। सीरियल नंबर क्या देना है, ये तो रोल नंबर हुए 501 502, तुम लोगों के रोल नंबर ऐसे ही होते हैं ना, 503, ऐसे ही होते हैं ना आपके रोल नंबर, और यहाँ पर हाँ जो हम लोगों ने नया कॉलम, ओके, जो हम लोगों ने नया कॉलम बनाया है वहां पर हम लोग 1 सीरियल नंबर डालेंगे, 1, 2 एंड 3। इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, लेफ्ट साइड में राइट साइड में हम लोग कॉलम इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हमें ऐसे ही हमें अगर रोज इंसर्ट करनी है, यहाँ पर अभी सिर्फ 3 बच्चों का ही नाम आ रहा है बराबर, और हमें 2 बच्चों का नाम ऐड करना है, मतलब हमें 2 रो और चाहिए होंगी, हमें और 2 रोज हम लोगों को क्या करने पड़ेंगे, ऐड करने पड़ेंगे। तो रोज हम लोग कैसे ऐड करेंगे, हम लोग यहाँ पर यहाँ पर जो सबसे लास्ट वाला रो है, यहाँ पर साइंस के सबसे लास्ट वाला रो, साइंस का जो कॉलम है वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक किया सबसे लास्ट वाले सेल में, सबसे लास्ट वाले सेल में क्लिक करने के बाद हम लोग लेआउट में जाएंगे एंड इंसर्ट बिलो, इंसर्ट बिलो, इंसर्ट बिलो का मतलब क्या, जो थर्ड नंबर का रो है उसके नीचे आप रो इंसर्ट करो। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, देखिए एक रो आ गया, और मैं क्लिक करूँगा और एक रो आ जाएगा, मीन्स आई क्रिएटेड 2 रोज। यहाँ पे मैंने 3 रो बना ली, 2 रो बना ली, 4 नंबर 5 नंबर, आया समझ में, इस तरह से हम लोग रोज ऐड कर सकते हैं। अगर मुझे लगता है मुझे दो ऑलरेडी जो फर्स्ट एंड सेकेंड वाला रो है उसके बीच में मुझे एक रो डालना है, मेरा आवाज नहीं आ रहा है, ओके सी 1 सेकेंड, स्क्रीन नहीं दिखाई दे रही, दिखाई दे रही है नहीं बेटा, मैं चेक करता हूँ, दिखाई दे रही है, दिखाई दे रहा है बेटा, दिखाई दे रही है, स्क्रीन तो दिखाई दे रही है, ओके चलो। ये हम लोगों ने अभी बिलो रो डाला, अगर मुझे 2 रो के बीच में एक रो डालनी है, मुझे समझो रो नंबर फर्स्ट और रो नंबर सेकेंड इसके बीच में मुझे एक रो डालनी है, तो मैं क्या करूँगा, वहाँ पर क्लिक करूँगा, रो नंबर 1 और 2 के बीच में मैं वहाँ पर क्लिक कर दूँगा। क्लिक करने के बाद मैं लेआउट में जाऊँगा और इंसर्ट बिलो और पे क्लिक करूंगा। इंसर्ट बिलो पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये देखिए यहाँ पर रो नंबर 1 और 2 के बीच में एक रो आ गई, तो हम लोग 2 रो के बीच में भी रो डाल सकते हैं, सबसे लास्ट में भी डाल सकते हैं, सबसे ऊपर भी डाल सकते हैं, लेफ्ट में डाल सकते हैं, राइट में डाल सकते हैं। आया समझ में हाउ टू इंसर्ट द कॉलम्स एंड रोज, सबको समझ में आया, वेरी गुड। नाउ डिलीटिंग रोज एंड कॉलम्स, अगर मुझे कोई एक कॉलम डिलीट करना है, समझो मुझे अभी मैथ मैथ का जो कॉलम है यहाँ पर हमारे टेबल जो मैथ का पूरा कॉलम है, ये पूरा का पूरा कॉलम मुझे डिलीट करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर उसके हेडिंग पे क्लिक करूँगा, उसका जो टॉप एज है यहाँ पर मैं उसके टॉप एज पे क्लिक करूँगा, टॉप एज पे क्लिक करने के बाद स्क्रीन नहीं दिखाई दे रही है, अरे मुझे बेटा क्लिक करो, क्लिक किया,
अरे बेटा दिखाई दे रहा है ना, ये देखो चालू तो है। करना है? कैसे करना है बोल वेदांत बेटा ये क्या करना है आपको, सुनो मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ। यहाँ पे जो 13 अदर्स करके दिखाई दे रहा है ना, 13 अदर्स, वहां पे क्लिक करो। वहां पे सचिन पाटिल नाम के दो अकाउंट होंगे, हाँ, जिसका माइक ऑफ है। सचिन पाटिल नाम के दो अकाउंट होंगे वो, जहां पर, हाँ आ गया, वेरी गुड। ओके स्क्रीन दिखाई दे रहा है अभी बच्चों, स्क्रीन दिखाई दे रहा है क्या? हाँ ओके। हाँ चलो तो हम लोग अभी हाउ टू डिलीट कॉलम को कैसे डिलीट करते हैं। हाँ, डिलीट करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा? हाँ, वी क्लिक कॉलम, कोई भी कॉलम जिसको डिलीट करना है उसके टॉप एज पे क्लिक कर दो। टॉप एज पे क्लिक करने के बाद लेआउट में जाओ और यहाँ पर हाँ डिलीट ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इंसर्ट अबो, इंसर्ट बिलो के बाजू में डिलीट दिखाई दे रहा है, इंसर्ट अबो और इंसर्ट बिलो यहाँ पर, हाँ स्क्रीन पर, हाँ यहाँ पर डिलीट पे। अगर हम लोग डिलीट क्लिक करते हैं तो डिलीट कॉलम, हाँ डिलीट कॉलम, डिलीट रो, डिलीट सेल, हाँ यहाँ पे डिलीट कॉलम पे क्लिक करेंगे हम लोग। डिलीट कॉलम पे क्लिक करेंगे, मैथ मैथ का जो कॉलम था वो डिलीट हो गया है। आया समझ में? हाउ टू डिलीट। अगर मुझे सोनाली नाम का, सोनाली नाम का, सोनाली नाम दिखाई दे रहा है सबको, सोनाली नाम दिखाई दे रहा है, हाँ वो, हाँ मतलब मुझे वो सोनाली नाम का जो रो है उसको डिलीट करना है, तो मैं क्या करूँगा, उस रो पे क्लिक कर दूंगा। हाँ मैंने उस रो पे क्लिक कर दिया, मैं लेआउट पे गया, लेआउट पे क्लिक करने के बाद मैंने डिलीट पे क्लिक किया और डिलीट रो पे मैंने क्लिक किया, तो सोनाली नाम का रो जो है वो पूरा का पूरा डिलीट हो गया। आया समझ में? उसको फिर से लाना होगा, अगर बाय मिस्टेक आपसे डिलीट हो गया तो उसको फिर से अगर लाना होगा तो कंट्रोल जेड, कंट्रोल का बटन देखो, कीबोर्ड पे कंट्रोल का बटन होता है, कंट्रोल और जेड, हाँ ये दोनों एक साथ दबा दो। अगर मैं अभी कंट्रोल जेड दबा रहा हूं तो वो वापस आ जाएगा। देखिए मैंने दबाया कंट्रोल जेड, देखिए वो सोनाली का रो वापस आ गया। हाँ वो अभी वो मैथ का टेबल जो हम मैथ का जो कॉलम है वो डिलीट किया था उसको भी वापस लाना है, तो वापस कंट्रोल जेड दबा दो, तो कंट्रोल जेड, देखिए मैथ का टेबल वापस आ गया। आया समझ में? अगर हाँ बाय मिस्टेक आपसे डिलीट हो गया तो उसके लिए कंट्रोल जेड है, कंट्रोल जेड माने अंडू, कंट्रोल जेड माने अंडू। हाँ वेरी गुड। नाउ नेक्स्ट टॉपिक दैट इज फॉर्मेटिंग अ टेबल। हाँ अभी फॉर्मेटिंग अ टेबल, टेबल को फॉर्मेट करना है तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, डिजाइन लेआउट, यहां पर कौन आवाज कर रहा है, पूरा टेबल सिलेक्ट करना पड़ेगा हमें। हाँ टेबल सिलेक्ट करने के बाद, हाँ पूरा टेबल सिलेक्ट करने के बाद हमें डिजाइन लेआउट के बाजू में हमें यहाँ पे डिजाइन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जरा जहाँ पे मेरा माउस मूव हो रहा है ये डिजाइन ऑप्शन, डिजाइन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। डिजाइन ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम लोगों को यहाँ पे बहुत सारी स्टाइल्स दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही ना, ये देखिए अलग अलग स्टाइल है। हाँ ये देखिए ये स्टाइल है, ये स्टाइल है, ये स्टाइल है, टेबल स्टाइल ऊपर की साइड में, देखिए मैं माउस मूव कर रहा हूँ ये देखिए, हाँ जिस स्टाइल पे मैं माउस लेके जा रहा हूँ वो स्टाइल टेबल पे अप्लाई हो रही है, ये देखिए मैं अभी इस स्टाइल पे माउस सबसे लास्ट पे, ये देखिए लास्ट पे गया, ये स्टाइल हो गई। तो अलग अलग स्टाइल हम लोग यूज कर सकते हैं। हाँ ये हुआ, वहां पर और भी स्टाइल्स है, ये देखिए ये जो एरो है यहाँ पर क्लिक करो, बहुत सारी स्टाइल्स दिखाई देंगी, ये देखिए ये देखिए ये देखिए कितने सारी स्टाइल्स आ गई। और चाहिए तो यहाँ पर बहुत सारी स्टाइल्स है, देखिए कितने स्टाइल्स है, ये कोई भी स्टाइल आप यूज कर सकते हो। आया समझ में? जिस स्टाइल पे आप माउस लेके जाओगे वो स्टाइल वहां पर अप्लाई हो जाएगी, ये देखिए इस तरह से। ओके
आई एम क्लिकिंग ऑन दिस स्टाइल, है, तो वहां पे क्लिक करते ही वो स्टाइल यहां पर अप्लाई हो गई, है समझ में, है। अगर आपके टेबल को बॉर्डर देना है बॉर्डर, तो बॉर्डर कैसे दे सकते हैं, यहां पर बॉर्डर्स पे देखिए, मेरा माउस जहां पे मूव हो रहा है देखिए यहां पर बॉर्डर है, ऑल टेबल को बॉर्डर, हाँ, सिर्फ किसी एक ही साइड में बॉर्डर देना है तो बॉर्डर, सबका बॉर्डर निकालना है तो नो बॉर्डर, टेबल को बॉर्डर ही नहीं आएगी, सिर्फ टेक्स्ट दिखाई देगी, आया समझ में, तो ऑल बॉर्डर करेंगे तो बॉर्डर आ जाएगी, नो बॉर्डर करेंगे तो बॉर्डर चली जाएगी, हाँ। अगर आपको, हाँ, नो बॉर्डर कर दिया मैंने, नो बॉर्डर किया, देखिए बॉर्डर निकल गई, बॉर्डर दिखाई दे रही है कि आपको, टेबल में बॉर्डर दिखाई नहीं दे रही है, हाँ। अगर आपको टेबल में कलर फिल करने हैं, कलर कलर डालने, अलग अलग कलर डालने हैं, तो ये देखिए यहाँ पर शेडिंग, शेडिंग ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यू क्लिक ऑन द शेडिंग, हाँ, कोई भी शेडिंग ले सकते हैं, देखिए जो चाहिए वो शेडिंग दे सकते हैं पूरे टेबल को, ये देखिए अलग अलग शेडिंग है, हाँ, इस शेडिंग में आप अगर येलो कलर की शेडिंग चाहिए येलो कलर की, ग्रीन कलर की चाहिए ग्रीन कलर की, ब्लैक कलर की चाहिए ब्लैक कलर की, जो चाहिए, हाँ, तो वो क्लिक करो, क्लिक करने के बाद वो शेडिंग उसको अप्लाई हुई, अभी मैंने ग्रीन कलर की शेडिंग ले ली, ग्रीन कलर का आएगा, तो सेव करना होगा, तो यहाँ पर फाइल, सबसे ऊपर वाला फाइल दिखाई दे रहा है, फाइल, फाइल ऑप्शन, हाँ, आप फाइल ऑप्शन पे क्लिक करो और सेव, सेव पे क्लिक करो, यहाँ पे सेव, सेव पे क्लिक करने के बाद वो पूछेगा आपको कहाँ सेव करना है, तो सिर्फ ओके कर दो, ओके करने के बाद यहाँ पर वो पूछेगा आपको इस फाइल को क्या नाम देना है, तो यहाँ पर आप नाम दे सकते हो, आप क्लास फिफ्थ, और आप आपका भी नाम दे सकते हो, हाँ, और नीचे सेव बटन पे क्लिक करेंगे, मैंने बटन पे क्लिक कर दिया, तो ये फाइल सेव हो गई, तो देखिए ऊपर सबसे ऊपर जो रेड कलर का बॉर्डर दिखाई दे रहा है ना, वहाँ पे नाम आ जाएगा, आपने जो नाम दिया हुआ है क्लास फाइव, वो यहाँ पर आ गया, देखिए सबसे ऊपर, सबसे ऊपर यहाँ पर आ गया क्लास फाइव, आया समझ में, तो जो नाम देंगे वो टाइटल बार पे आ जाएगा इस तरह से, ओके, नाउ सी, हाँ, इस तरह से हम लोग टेबल को फॉर्मेट कर सकते हैं, अभी हम लोग ओरिजिनल टेबल पे आ गए, हम लोग जो हमारा पहला वाला टेबल था, अभी हम लोग अगला टॉपिक देखेंगे, स्प्लिटिंग अ सेल, सेल को स्प्लिट करना है, सेल को स्प्लिट करना है, मुझे ये टेबल दो हिस्सों में बांटना है, मुझे इस टेबल को दो हिस्सों में बांटना है, तो मैं इस टेबल को दो हिस्सों में अलग अलग कर सकता हूँ, मैं दो अलग अलग रोज बना सकता हूँ, अलग अलग कॉलम बना सकता हूँ, कैसे, बाय यूजिंग अ स्प्लिटिंग अ सेल, स्प्लिटिंग सेल कौन सा ऑप्शन है हमारा, स्प्लिटिंग अ सेल, देखिए ये ऑप्शन है स्प्लिटिंग अ सेल, यू कैन डिवाइड सेल इनटू मेनी सेल्स, हैं, हाउ यू कैन डिवाइड, सी, क्लिक ऑन द लेआउट टैब, मर्ज ग्रुप एंड क्लिक द स्प्लिट सेल बटन, स्प्लिट डायलॉग बॉक्स अपीयर, कहाँ पर जाना होगा आपको, सेल को पहले टेबल को सिलेक्ट कर लो, फिर डिजाइन टैब में जाना है, लेआउट टैब में जाना है, लेआउट टैब पे क्लिक करने के बाद आपको स्प्लिट सेल यहाँ पर देखिए ये स्प्लिट सेल ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हाँ, स्प्लिट सेल, व्हेन यू क्लिक ऑन द स्प्लिट सेल यहाँ पर आपको पूछेगा, हाँ, नंबर ऑफ कॉलम्स 12, नंबर ऑफ रोज 6, आपको कितने सेल और कितने ये बनाने हैं, तो आप यहाँ पर दे सकते हैं नंबर ऑफ कॉलम्स, यू कैन क्लिक ऑन दिस एंड यू इंसर्ट टू कॉलम्स, इतना बड़ा नहीं हो सकता है, हाँ, और वन, मैंने क्या किए, दो कॉलम और एक रो, तो ये क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पे फोर कॉलम्स एंड टू रोज कर देता हूँ, थ्री रोज कर देता हूँ, तो ये स्प्लिट हो जाएगा, देखिए क्या हो गया, चार कॉलम और टू रोज में ये आ गया, हाँ, वन वन टू थ्री फोर,
फोर कॉलम्स हो गए और टू रोज आ गए, थ्री रोज आ गए, एक रो अगले टेबल पे चला गया, एक रो अगले टेबल पे चला गया। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या किया, टेबल को स्प्लिट कर दिया। ये देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये देखिए चार कॉलम और थ्री रोज आ गए हैं, चार कॉलम्स और थ्री रोज यहाँ पर आ चुके हैं। आया समझ में? तो इस तरह से हम लोग टेबल को स्प्लिट कर सकते हैं। हाँ, अगर मुझे टेबल को मर्ज करना है, हाँ, मुझे टेबल सेल को मर्ज करना है, यानी ये जो नीचे वाले मैं वापस पहले वाले टेबल पे आ गया हूँ, यहाँ पर देखिए मुझे मैथ और साइंस, मैथ और साइंस ये जो दो सेल है इनका एक ही सेल बनाना है, ये दो अलग अलग सेल है ना, तो इनका मुझे एक ही सेल बनाना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर दोनों को सिलेक्ट कर लूँगा, सिलेक्ट करने के बाद मैं लेआउट टैब पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर मर्ज सेल, मर्ज सेल दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मेरा माउस मूव हो रहा है, यहाँ पर मर्ज सेल, इसको इस पर मैं क्लिक करूँगा मर्ज सेल, देखिए हाँ, तो क्या हो गया, मर्ज सेल पे क्लिक करने के बाद देखिए इसका एक ही कॉलम बन गया, एक ही सेल बन गया, मैथ और साइंस का एक ही सेल बन गया यहाँ पे है, वो एक ही। तो वापस अगर अलग अलग करना होगा तो वापस उसको क्या करेंगे हम लोग, उसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद उसी में हम लोग लेआउट में जाएंगे, स्प्लिट सेल, क्या बोल रहा है वो, स्प्लिट सेल पे जाएंगे, स्प्लिट सेल पे क्लिक करेंगे, कितने कॉलम बनाने हैं हमें, टू कॉलम्स एंड वन रो, हाँ क्या करना पड़ेगा, टू कॉलम्स एंड वन रो, ये देखिए तो वापस टू कॉलम एंड वन रो बन गया, मतलब वापस वो दो कॉलम में बन गया। आया समझ में? गया, वेरी गुड। सो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, टेबल को या कॉलम को हम लोग मर्ज कर सकते हैं, रोज को भी हम लोग मर्ज कर सकते हैं, दो रोज को। हाँ देखिए अभी हम लोग सेकेंड वाला और थर्ड वाला इसको हम लोग मर्ज करते हैं, हाँ तो इस पर हम दोनों रो हम लोगों ने सिलेक्ट कर ली, हाँ और हम लोग वापस लेआउट टैब पे क्लिक करेंगे और मर्ज सेल पे, यहाँ पर मर्ज सेल पे क्लिक करेंगे, देखिए तो ये पूरा का पूरा एक ही सेल बन गया, ये पूरा का पूरा एक ही सेल बन गया। आया समझ में? ओके, सो इन दिस वे, तो दिस इज द एंड ऑफ दिस चैप्टर। तो ये चैप्टर सबको समझ में आया? वेरी गुड, ओके, नाउ आई एम सेंडिंग यू अ, मैं आपको क्वेश्चन एंड आंसर सेंड करूंगा, वो आपको नोटबुक में राइट करनी है और अटेंडेंस फिल करनी है, सब लोगों ने अटेंडेंस फिल करनी है। ओके बाय।